हेलो नमस्ते, मैं हूं मनीषा। वेलकम टू आरएस ओनली। सो आज का टॉपिक स्टार्ट करने से पहले मैं आपको इन्फॉर्म करना चाहती हूँ दैट 8th ऑफ फरवरी को संडे को सुबह 11 बजे आरएस ओनली आपके लिए एक सेमिनार लेकर आया है, जहां पर हमने इनवाइट किया है मदन लाल जी डेलू को, जो कि आरएस 2023 एग्जाम के 13th रैंक होल्डर हैं, टॉपर हैं। नाउ इनको क्यों बुलाया जा रहा है? बिकॉज आप टीचर्स की नहीं सुनते हो, लेकिन जो सक्सेसफुल हैं, जो रैंक होल्डर्स हैं, उनकी स्ट्रैटेजीज, उन्होंने कैसे पढ़ाई करी थी, कहाँ से पढ़ाई करी थी, क्या उन्होंने प्रायोरिटाइज किया, क्या उनकी सीक्वेंस थी सब्जेक्ट्स को पढ़ने की, किस तरह से उन्होंने हेल्प ली, ये सब जानना बहुत इंटरेस्टिंग हो सकता है, आपके काम आ सकता है। सो आई अर्ज यू कि आप ये सेमिनार जरूर अटेंड करें। आर एस ओनली का सेमिनार ऑन 8th ऑफ फरवरी 11 AM। ओके, तो चलो अब न्यूज पे चलते हैं। और न्यूज कंट्रोवर्शियल है भी और कंट्रोवर्शियल बना दी भी गई है, थोड़ा देख लेते हैं। तो क्या हुआ है, पिछले 2-3 सालों से इंटरनेशनली इंडिया में बनी हुई जो कॉफ सिरप्स हैं, खांसी हो गई बच्चे को तो आप सिरप पिलाते हैं, राइट, डोलो कोल्ड वगैरह टाइप की। तो वो कॉफ सिरप्स बच्चों को दी गई और गैम्बिया में, कैमरून में, अफ्रीकन कंट्रीज हैं, वहां पर कुछ बच्चों की डेथ हो गई। कफ सिरप्स पॉइजनस थी या एक्सपायरी थी, इनके ऊपर इन्वेस्टिगेशन भी चल रहा है। इसके अलावा इंडियन गवर्नमेंट और जिन कंपनी की कफ कफ सिरप वो थी, उनके खिलाफ वहां के सिटीजन्स ने इंटरनेशनल कोर्ट में केस भी करा हुआ है। ये एक न्यूज है। उसके अलावा पिछले साल 2024 और 25, तो 2024 में तो फिर भी सिर्फ जैसे तमिलनाडु में कोई एक आधा न्यूज आई थी कि बच्चे बीमार पड़ गए, डेथ्स नहीं हुई थी, लेकिन 2025 में तमिलनाडु में, केरला में, मध्य प्रदेश में और राजस्थान में बच्चों की डेथ हुई है। और ये बच्चे कितने, क्या उम्र है इनकी, 3 साल, मैक्सिमम 4 साल, 5 साल के छोटे बच्चे पहले तो बीमार हो गए, उसके बाद में आपने दवाई दी और वो दवाई से पॉइजन करके बीमार हो गए, यानी कि उनको वो दवाई ही उनके लिए जहर हो गई। ये बड़ी खबर है। तो अभी जब विधानसभा सेशन में राजस्थान के हेल्थ मिनिस्टर जी जो हैं, खींवसर जी, उनसे सवाल किया गया कि भाई ये सब क्या हो रहा है, ये अक्टूबर की न्यूज है और अभी भी बच्चों का क्या कहते हैं, कोई हमने इसमें कोई सरकार को कोई रेमेडी निकालते हुए नहीं देखा है, क्या हो रहा है, आपकी तरफ से हमें जवाब चाहिए। क्वेश्चन पूछा गया क्वेश्चन आवर के दौरान। तो खींवसर जी का जवाब था ये, क्या हो गया, 2, 4, 5 बच्चे ही तो मरे हैं, मेयरली 2, 4, 5 डेथ्स मेयर होती हैं क्या? आई हैव पर्सनल प्रॉब्लम विद दिस वर्ड मियरली। मियरली का मतलब होता है सिर्फ, कुछ, तुच्छ नंबर। आपने बच्चों की डेथ को, चाहे एक ही क्यों ना हो, कम नंबर है, ज्यादा नंबर है, कुछ रिपोर्ट्स में 30-35 भी कोट कर रहे हैं, 50 भी कोट कर रहे हैं और कुछ रिपोर्ट्स में 3-4-5 भी कोट कर रहे हैं। आई एम नॉट डिस्प्यूटिंग द नंबर, आई एम डिस्प्यूटिंग द इमोशन बिहाइंड दैट नंबर। किसी की भी डेथ कुछ नहीं होती है, क्या हो गया, कुछ ही तो हुआ है। दिस इज अ वेरी डेंजरस एटीट्यूड और इस एटीट्यूड के ऊपर ही अपन बात करेंगे कि एक्चुअली कॉफ सिरप्स की ये प्रॉब्लम आ क्यों रही है। कुछ टेक्निकल बात भी करेंगे, आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी आपके लिए जरूरी हो सकती है ये न्यूज, बट अवेयरनेस इज मोर इंपॉर्टेंट। इस चीज के ऊपर ओपिनियन बनना जरूरी है, इंटरव्यूज में ये चीज पूछी जाती है, आपका क्या मानना है, क्या सोचना है, और ये करंट अफेयर्स का पार्ट है, रनिंग न्यूज है, सो यस, वी विल कवर दिस। न्यूज में क्या हुआ है, पिछले साल 2025 में एक डेडली आउटब्रेक हुआ जिसमें 5 बच्चे मध्य प्रदेश और राजस्थान के, अब ये सॉरी 5 साल से कम उम्र के बच्चे इन मध्य प्रदेश एंड राजस्थान, दे डाइड। और ये फेटल था क्योंकि आपने एक तरह से जहर ही पिला दिया। छोटा बच्चा बहुत नाजुक होता है, आपके घर में अगर कोई छोटा बच्चा है या फिर आपके फ्रेंड सर्किल में किसी का है, आपके आस पड़ोस में कोई है, तो यू कैन अंडरस्टैंड कि एक 5 साल से छोटा बच्चा, हम स्कूल तक नहीं भेजते इतने छोटे बच्चे को, राइट, बिकॉज वो बहुत बहुत ज्यादा नाजुक होते हैं, उनका बॉडी, उनका इंटरनल ऑर्गन्स जो हैं वो बहुत बहुत ज्यादा डेलिकेट हैं, और उसमें आप पॉइजन डाल दो। नागपुर में क्या हो रहा है, लेकिन ठीक है, उस नहीं, नागपुर नहीं, आई एम सॉरी, इंदौर, नॉट नागपुर, आई एम सॉरी, इंदौर, वो दूसरी न्यूज है, बट पॉइजन पॉइजन ही होता है। टोटल डेथ्स कंफर्म कर दी गई हैं 23 से 25 बच्चों की, 20 से ज्यादा एमपी में और रिपोर्ट्स के अनुसार 2 से 5 राजस्थान में हैं, और पूरे देश में 50 से ज्यादा बच्चे बीमार हुए हैं। अब एमपी में कॉज क्या है कि एक डाई इथाइल इथाइलिन ग्लाइकॉल करके एक केमिकल होता है जो कि इंडस्ट्रियल सॉल्वेंट होता है, वो कॉफ सिरप में पाया गया। तो जो कॉफ सिरप मध्य प्रदेश में कंज्यूम करी थी बच्चों ने, उसकी जब जांच हुई तो पाया गया कि ये एक केमिकल है उन कॉफ सिरप में, और ये एक इंडस्ट्रियल सॉल्वेंट होता है, कुछ कंडीशन में अलाउ भी होता है, लेकिन इसकी क्वांटिटी कितनी थी, जो सेफ लिमिट है उससे 486 टाइम्स ज्यादा, यानी कि 400 गुना, 450, 500 गुना मान लो इसको, 500 गुना ज्यादा वो एक केमिकल उस दवाई के अंदर था।
और ये 500 गुना ज्यादा कहाँ से, किससे ज्यादा, जो सेफ लिमिट है उससे ज्यादा। और इससे क्या हुआ, बच्चों के अंदर एक्यूट किडनी फेलियर हुआ, ब्रेन स्वेलिंग हुई, बच्चों ने वॉमिट करी और अल्टीमेटली बच्चों की डेथ भी हो गई। राजस्थान में एक दूसरा पॉइंट है, तो डाई इथाइलिन ग्लाइकॉल जो है, डीईजी की प्रॉब्लम एमपी में थी, राजस्थान में एक दूसरी प्रॉब्लम है एंड दैट इज डेक्स्ट्रोमिथॉर्फान बेस्ड सिरप्स। अब ये एक केमिकल है और ये केमिकल जो है ये बच्चों के लिए नहीं है। जैसे आप और मैं अडल्ट हैं और हमारे खांसी हो जाती है तो हम जो कोल्ड सिरप कफ सिरप लेते हैं उसके अंदर ये केमिकल होता है, लेकिन ये केमिकल बच्चों के लिए घातक होता है। तो बच्चों की कफ सिरप में एक्चुअली ये केमिकल नहीं पाया जाता, इसको नहीं होना चाहिए, लेकिन बच्चों को ये केमिकल दे दिया गया, यानी कि ऐसे कॉफ सिरप्स दिए गए अडल्ट्स के जिसमें ये था। तो ऑब्वियस सी बात है उन बच्चों का वो जो इंटरनल सिस्टम है वो उसको अडॉप्ट नहीं कर पाया और फिर उनकी डेथ हो गई। तो डीईजी तो नहीं पाया गया, टेस्ट में कोई कॉन्टेमिनेशन भी नहीं पाया गया, लेकिन उनको जो दवाई दी गई उसमें ये था, और ये दवाई जो होती है, ये केमिकल जो होता है ये अडल्ट्स के दवाइयों में होता है। तो बच्चों को वो दवाई क्यों दी गई, पहली चीज। और पहले भी इस तरह के स्कैंडल्स हो चुके हैं, पहले भी इस तरह की बहुत सारी न्यूज आ चुकी हैं, मैं आपको बता देती हूँ डायरेक्ट। ये गैम्बिया की है, उज्बेकिस्तान की है, कैमरून की है, यहाँ पर भी ये प्रॉब्लम हुई है। और इंडिया को कहा जाता है फार्मेसी ऑफ द वर्ल्ड। क्या कहा जाता है इंडिया को? दुनिया के दवाइयों का अड्डा, फार्मेसी ऑफ द। ये जो फार्मेसी ऑफ द वर्ल्ड का टैग है, इसको बहुत बड़ा झटका भी लगा था इस न्यूज से। गैम्बिया में 70 बच्चों के आसपास, सभी 5 साल से कम उम्र के बच्चे, उनको एक्यूट किडनी इंजरीज हुई और उन सबकी डेथ हो गई। क्यों? क्योंकि उन्होंने इंडिया से बनी हुई जो कॉफ सिरप्स हैं जो हमने एक्सपोर्ट करी थी उनको कंज्यूम किया। मेडिसिन में भी डब्ल्यूएचओ ने भी अनएक्सेप्टेबल लेवल्स में पाया कि भाई डीईजी और ईजी आप यूज कर रहे हो इंडिया की ब्रांड्स में, दिस इज नॉट ओके। इनके सिम्टम्स क्या थे? पहले डायरिया होता था, एन्यूरिया, किडनी फेलियर, उसके बाद में वॉमिटिंग एंड डेथ। क्यों? क्योंकि इंडस्ट्रियल सॉल्वेंट्स पाए जा रहे हैं। और इसका इम्पैक्ट क्या हुआ कि हम वो कंट्रीज जो इंडिया की जो ब्रांड्स खरीद रहे थे उनके ऊपर बैन लग गया, और उसके अलावा जो डब्ल्यूएचओ ने अलर्ट जारी कर दिया इंडिया के खिलाफ, दैट इज अनदर प्रॉब्लम। तो आपका जो फार्मेसी ऑफ द वर्ल्ड का जो आपको एक क्राउन पहना रखा है उसको काफी हिट हुआ। और इसमें यही है कि जो पेरेंट्स हैं जिन्होंने अपने बच्चों को खो दिया उन्होंने जस्टिस के लिए सू कर दिया। डब्ल्यूएचओ ने भी बोला है कि भाई ग्लोबली एक्शन लेना चाहिए ऐसी कंपनियों के खिलाफ, और गैम्बिया में काफी रूल्स को टाइटन कर दिया जो वो इंडिया से इंपोर्ट कर रहे हैं मेडिसिन उनके लिए। अब राजस्थान में क्या हुआ है इस न्यूज को एक बार देख लेते हैं। राजस्थान में ऑफिशियल काउंट जो है वो 2 से 5 का ही है। देयर इज नो डाउट अबाउट दैट कि सरकार ने 2 से 5, 2 से 6 बच्चे ही बताए हैं जिनकी डेथ हुई है। तो रेंज क्यों? रेंज में डेथ बताते हैं, खैर। और सभी बच्चों की उम्र 5 साल से कम की ही है। और ये फिगर किसने दिया है? राजस्थान के हेल्थ मिनिस्टर गजेंद्र सिंह जी खींसर ने दिया है, और राजस्थान की विधानसभा में ये फिगर दिया है। ये बाय द वे इनके शब्द जो हैं कि 2 4 5 बच्चे ही तो मरे हैं, ये इन्होंने विधानसभा में बोला है। विधानसभा में, पार्लियामेंट में, विधानसभा में, या फिर पार्लियामेंट में, लोकसभा, राज्यसभा, कहीं पे भी आप बोलो, आप जो शब्द इस्तेमाल कर रहे हो, जो आप शब्द प्रयोग में ले रहे हो, वो इतिहास में दर्ज होते हैं। उनको आपको अलग से मेंशन करना पड़ता है टू प्लीज स्ट्राइक दैट, और आपको स्पीकर को बताना पड़ता है कि इन शब्दों को स्ट्राइक कर देना। ये इतिहास में दर्ज कर दिए हैं इन्होंने ये शब्द बोल के। मीडिया और फैमिली रिपोर्ट्स ये कहती हैं कि भाई 4 कंफर्म डेथ हैं, 2 से 6 सस्पेक्टेड हैं, और 30 से 40 बच्चे पूरे स्टेट में बीमार पड़ गए हैं। अब की केसेस आपके सामने हैं, सीकर, भरतपुर, चूरू, बांसवाड़ा, झुंझुनू, पूरे राजस्थान में बच्चे फैले हुए हैं जिनको किसी ना किसी तरीके से कॉफ सिरप पॉइजनिंग हुई है। और एक डॉक्टर, सीकर में एक डॉक्टर, उन्होंने ये प्रूव करने के लिए ये सिरप पी लिया कि नहीं ये सिरप बिल्कुल सेफ है, आप कंज्यूम कर सकते हैं, और वो बेहोश हो गए। ठीक है, हाँ। इसका मतलब कितना पॉइजनस रहा होगा वो। तो जब एक अडल्ट डॉक्टर किसी दवाई को लेके बेहोश हो रहा है, उसका बॉडी अगर उस प्रॉब्लम को नहीं झेल पा रहा है, तो छोटे से बच्चे क्या झेल लेंगे। इसीलिए मुझे इस नंबर पे भी शक है, मैं पर्सनली तो शक ही करती हूँ। खैर, इसमें डिस्क्रिपेंसीज यही पाई गई हैं कि भाई जो फैमिलीज हैं वो ये बोल रही हैं कि हॉस्पिटल की नेग्लिजेंस है, जब बच्चों को दवाई देनी थी तो उन्होंने एडल्ट्स को दवाई देने वाली, सॉरी, अडल्ट्स को देने वाली जो दवाई है वो क्यों प्रिस्क्राइब करी। गवर्नमेंट ये ब्लेम कर रही है कि यार उनके माँ बाप को देखना चाहिए, जिन जो बच्चे मर गए, आपने गलत दवाई दे दी उनको, गलत डोज दे दिया उनको, तो माँ बापों की गलती है। और गलती किसी की भी हो, अल्टीमेटली आंसरेबल सिस्टम ही होता है, क्योंकि आप जिम्मेदारी लेते हो। वी हैव द स्ट्रक्चर ऑफ अ रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट, गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है, ठीक है। तो इसलिए वो चीज होल्ड करके रखनी है, ओपिनियन आधा नहीं बनाना है अपन को। नेक्स्ट, कौन कौन सी मेडिसिन हैं जो इन्वॉल्व है राजस्थान की प्रॉब्लम में?
प्राइमरी कल्प्रिट है जेनरिक कफ सिरप है केसंस फार्मा की, जो कि जयपुर बेस्ड कंपनी है, और इन्होंने मुख्यमंत्री निशुल्क निरोग योजना जो है, जिसमें आप लोगों को फ्री में मेडिसिन देते हो, दवाइयां देते हो, वहां पर ये मेडिसिन सप्लाई होती है बच्चों की कॉफ सिरप में के लिए। तो अगर कोई गरीब माता पिता हैं जो मुख्यमंत्री निशुल्क निरोग योजना में के तहत अपने बच्चे के लिए कोई मेडिसिन लेने जाते हैं, तो आप उनको जहर दे रहे हो, ठीक है। तो इसलिए सरकार की जिम्मेदारी है। माँ बाप की जिम्मेदारी एक डोजेज तक हो सकती है। अगर मैं बोलती हूँ कि भैया 1 चम्मच पिलानी है और माँ बाप ने 3 से 4 चम्मच पिला देगी, जल्दी ठीक हो जाएगा, दैट इज अ प्रॉब्लम, इसमें कोई शक नहीं है, क्योंकि डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब क्या किया और आपने किया क्या, वहां समझ में आता है। लेकिन ये तो सरकार की प्रॉब्लम है, आप सप्लाई ही ऐसी कंपनी से क्यों ले रहे हो, फर्स्ट। सेकंड, पूरे 22 बैच हैं जिनको इंप्लीकेट किया गया है, जिसमें से 8,200 बॉटल्स एसएमएस हॉस्पिटल में सील कर दी गई हैं, और लगभग 1.25 लाख बॉटल्स ऐसी हैं जो कि जुलाई से लेकर अभी तक लोगों ने खरीद ली हैं। यानी कि ये 1.33 लाख बॉटल्स जो हैं इस कंपनी की, केसेंस फार्मा की, अगर आपके घर में पड़ी है तो इट इज अकिन टू कीपिंग पॉइजन एट होम। नेक्स्ट, इसमें ये बताया गया कि भाई ये जो दवाई है केसेंस फार्मा की कॉफ सिरप जो है, इसमें कोई डीईजी और ईजी तो नहीं मिला है, और सीडीएससीओ ने बोला है कि भाई ये तो बिल्कुल साफ सुथरा है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई कंटेमिनेशन नहीं है, सब बढ़िया है। लेकिन हाँ, बच्चों के लिए नहीं है ये दवाई। यानी कि वो जो अडल्ट्स में पाया जाने अडल्ट्स की दवाइयों में पाया जाने वाला केमिकल था, वो आपने यहाँ पर मिक्स कर दिया है, इंडस्ट्रियल सॉल्वेंट की तरह मिक्स कर दिया है, एंड दैट इज अ प्रॉब्लम। और यही प्रॉब्लम है जो कि बच्चों को पॉइजन कर रही है। गवर्नमेंट का रिस्पॉन्स यही है कि भाई हमने ये जो सिरप, ऐसी सिरप जिसके अंदर ये केमिकल पाया जाता है डेक्स्ट्रोमेथ्रोफॉन, हमने इसको बैन कर दिया है। केसेंस फार्मा की जितनी भी मेडिसिन हैं सभी को बैन कर दिया है, फैक्ट्री को रेड कर दिया है, लॉक कर दिया है, और जो भी स्टॉक्स हैं उनको सील कर दिया है, और जहां जहां पर वो स्टॉक्स पाए जा रहे हैं डिस्ट्रिक्टों में बांट दिए हैं, आपने केंद्रों में बांट दिए हैं, वो भी अपन ने वापस कलेक्ट कर लिए कि भैया ठीक है, ये नहीं बांटना है आपको लोगों को, ये नहीं बिकना चाहिए मार्केट में। और ड्रग कंट्रोलर जो हैं उनको भी सस्पेंड कर दिया है कि भाई उन्होंने स्टैंडर्ड्स को ही इन्फ्लुएंस कर दिया, मतलब करप्शन चार्जेस में अरेस्ट हो गए, मतलब करप्शन चार्जेस नहीं लगाए होंगे, थोड़ा सा इस मामले में हमारे हमारा सिस्टम थोड़ा सा ढीला है इस मामले में। लेकिन हाँ, इनको इसके लिए अरेस्ट कर लिया है, सॉरी सस्पेंड कर लिया है, अरेस्ट नहीं किया है, कि इन्होंने स्टैंडर्ड्स जो मापदंड हैं उन्हीं को इन्होंने ऊपर नीचे कर दिया है, सिस्टम के स्टैंडर्ड्स को ही इन्फ्लुएंस कर दिया है। लॉन्ग टर्म मेजर्स ये लिए गए हैं कि जो भी दवाइयां हैं चिल्ड्रन और प्रेग्नेंट वुमेन को लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए, बॉटल के ऊपर मेंशन होगा, दवाई के ऊपर ही पैकेट में मेंशन होगा। सीओपीडी ने मेडिसिन सप्लाई को रेगुलेट करने की बात भी कही है, और जो कफ सिरप की जगह कोई और ऑल्टरनेटिव दवाई हो सकती है उसको प्रमोट करने के लिए भी अर्ज किया है। यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री ने भी एडवाइजरी जारी की है कि जो पेडियाट्रिक सिरप होती हैं, यानी कि जो बच्चों के लिए जो आप दवाइयां बना रहे हो, उनका रैशनल यूज दवाइयों के साथ ही मेंशन किया जाए, और डॉक्टर्स को भी सख्त हिदायत दी है कि आप समझा बुझा के फिर पेरेंट्स को दवाई देंगे। इसके बाद में डीईजी टेस्ट भी हैं जो नेशन वाइड मैंडेटरी कर दिए गए हैं, यानी कि अब आपको देश में कहीं पे भी कोई दवाई बेचनी है, बिजनेस करना है, तो आपकी दवाई के लिए डीईजी टेस्ट कंपलसरी हो गया है। हमारे यहाँ पे लोगों को मरना पड़ता है कुछ करवाने के लिए, इट इज सैड। एनीवे, अब ये रिएक्शंस हैं, ऑपोजिशन लीडर ने बोला है कि भाई गवर्नमेंट की बहुत तगड़ी नेग्लिजेंस है, और कितना कैजुअली उन्होंने बोल दिया कि सिर्फ 2 4 5 बच्चे ही तो मरे हैं, और ये ठीक नहीं है, ये सेल्फ एब्जोल्यूशन की बात होती है, और इसके ऊपर कुछ कड़ा कदम उठाना चाहिए था, और गवर्नमेंट इसको ढिलाई बरत रही है इसके ऊपर। पब्लिक में भी काफी आउटरीच देखने को मिल रहा है, और डॉक्टर्स ने भी हाईलाइट किया है कि ये जो डेक्स्ट्रोमेथ्रोफॉन के जो रिस्क होते हैं ये बहुत खतरनाक होते हैं, और लोगों को इसके लिए अवगत कराना पड़ेगा। डब्ल्यूएचओ ने भी काफी रेगुलेटरी गैप जो है इंडिया में उनको नोट किया है कि ये सब ठीक नहीं है, आप कैसे भी दवाई बना के बेच रहे हो, दवाई नहीं है वो फिर, है ना, तो दिस इज वेरी डेंजरस। अभी तक 2026 का 1 महीना बीत चुका है, अभी तक कोई डेथ रिपोर्ट नहीं हुई है, बट दैट डज नॉट मीन कि सब कुछ बढ़िया ही है। ये कुछ इंटरनेशनल डेथ्स हैं जो कि इंडिया की कफ सिरप, इंडिया में बनी हुई कफ सिरप पीने से हुई हैं। कैमरून, उज्बेकिस्तान, इंडोनेशिया, गैम्बिया वगैरह भी हैं इसमें, कॉन्गो वगैरह में भी डेथ रिपोर्ट करी थी। और इन सबका कॉमन इशू यही है कि इंडिया में रेगुलेशंस बहुत ज्यादा लैक्स हैं, हमें फर्क नहीं पड़ता है कि हमारे यहाँ पे कोई सामान कैसा बिक रहा है, और ये सेम सेम चीज इसी सामान के साथ में बिना किसी स्टैंडर्ड को मेंटेन हमने दुनिया में बाहर दूसरे देशों को भी बांट दी। तो ये जो ओवरसाइट हुई है इंपोर्टिंग नेशंस को लेके, ये बहुत खतरनाक है, दिस इज नॉट राइट। और इस तरह के चीप सॉल्वेंट्स अपन टॉक्सिन्स की तरफ यूज कर रहे हैं, दिस ये किसी भी तरीके से किसी भी नजर से हेल्दी नहीं है, ये अच्छा नहीं है। डब्ल्यूएचओ का रिस्पॉन्स यही आया है कि भाई इंडिया में जो दवाइयां बन रही हैं उनका एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड आपको मेंटेन करना पड़ेगा, उस इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के बिना आप इंडिया में दवाई बना के बेच नहीं सकते, एक्सपोर्ट करना तो बहुत दूर की बात है।
क्या लगता है फर्क पड़ेगा? चलो आगे देखते हैं। लास्टली इस न्यूज से हमें क्या सीखने को मिलता है कि ये जो डीईजी और ईजी का जो कंटेमिनेशन है ये रेकरिंग है, पिछले 3-4 सालों से हो रहा है, और इंडिया का जो एक फार्मेसी ऑफ द वर्ल्ड का एक इमेज है उसको वीकनेस होती है, उसको चोट पहुंचती है। हमने गाम्बिया उज्बेकिस्तान वगैरह में जो घटनाएं हुई 2022-23 में, उससे कुछ भी नहीं सीखा। हमारे जो टेंडर्स आते हैं उनमें करप्शन है अभी भी, और फैक्ट्रीज जो हैं वो सब अनइंस्पेक्टेड हैं। यही रिकमेंडेशन दी जाती है कि कोई टॉक्सिन टेस्ट हर तरीके की दवाई के लिए होना चाहिए। मैंने यहाँ पर सिर्फ सिरप लिखा है, बट टू बी फेयरली ऑनेस्ट विद यू, हर तरीके की दवाई, जो इंसान, दवाई ही नहीं, जो खाने पीने की चीजें जो इंसान कंज्यूम कर रहा है, शरीर के अंदर जा रहा है, उसके सर्वाइवल का क्वेश्चन है, उसमें कुछ मैंडेटरी टॉक्सिन टेस्ट होने चाहिए। ठीक है, ये रिकमेंडेशन है। इसके अलावा बेटर विजिलेंस होना चाहिए। कोई करप्शन वगैरह कहीं हो रहा है, किसी भी टाइप के स्टैंडर्ड्स के साथ में टेम्परिंग हो रही है, तो उसकी रिपोर्टिंग होनी चाहिए। इंटरनेशनल कोऑपरेशन भी होना चाहिए। और ठीक है, अब ये टेस्ट इस वक्त एज ऑफ राइट नाउ इंडिया ने कंपलसरी कर दिए हैं, डब्ल्यूएचओ में मॉनिटर भी कर रहा है, बट टू बी फेयर ये इनफ नहीं है। तो अगर हमारे दवाइयां जहर नहीं बन रही हैं, तो इंदौर में जो हो रहा है, हमारा पानी हमारे लिए जहर बन रहा है, दिल्ली में हमारी हवा हमारे लिए जहर बन रही है, राजस्थान के भी इनफैक्ट जो ग्राउंड वाटर है, और आपको पटना के आसपास भी यूरेनियम कंटेमिनेटेड ग्राउंड वाटर मिलेगा, तो हमारा पानी भी हमारे लिए मतलब जहर बन रहा है। तो दिस इज वेरी डेंजरस, ऐसा नहीं होना चाहिए। ये मैटर क्यों करता है? क्योंकि इससे हम हाईलाइट कर सकते हैं कि किस तरह की पब्लिक हेल्थ इनइक्विटीज देश में हमें देखने को मिल रही हैं, और कुछ स्ट्रिक्ट स्टैंडर्ड्स होंगे तो हम इस प्रॉब्लम से निजात पा सकते हैं, हम एक्चुअली फ्री हो सकते हैं, और हमें फिर इस तरह की न्यूज देखने को नहीं मिलेंगी, होपफुली नॉट। ठीक है, तो इस न्यूज के ऊपर आई वुड लाइक टू नो कि आपका क्या ओपिनियन है। मुझे कमेंट्स में जरूर बताना कि आपको क्या लगता है, क्या डील करना चाहिए, और क्या मिनिस्टर को ऐसे वर्ड्स यूज करने चाहिए, merely 2, 4, 5 deaths happened. So I'll see you someday else. Thank you.